जल्दी बताओ इस बच्चे की बिल्ली किसने चुराई है, वरना मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। अरे पुलिस अंकल, मैंने बिल्ली नहीं चुराई है। आप मेरे घर में देख सकते हैं। टॉमी जल्दी से बाहर आ जाओ। अरे ये तो एक कुत्ता है, तुम बच गए। अब तुम जल्दी से बताओ कि बिल्ली कहाँ छुपाई है। अंकल मेरे पास बिल्ली नहीं है, मेरे पास तो एक सांप है। अरे बाप रे, ये तो असली सांप है। बेटा मुझे सांप को मत खिलाना, मुझे माफ कर दो, मैं जा रहा हूँ। लॉस्ट में तुम बची हो, जल्दी से बताओ इस चाय के घर में क्या है। लेकिन वो देखने से पहले आप भी अपनी मम्मा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में आई लव मम्मा लिख दो। अरे यही तो है मेरी बिल्ली।